बहुत लोग बोलते हैं कि बार बार जॉइंट क्रैक करने से अर्थराइटिस हो जाता है। तो क्या ये सच है या सिर्फ एक मिथ है? साइंस कहती है कि जॉइंट क्रैक की आवाज नाइट्रोजन बबल्स के बर्स्ट होने से आती है, हड्डियों के आपस में रगड़ने से नहीं। स्टडीज ने प्रूफ किया है कि बार बार जॉइंट क्रैक करने और अर्थराइटिस होने के बीच में कोई भी डायरेक्ट लिंक नहीं है। मतलब आप सेफ हैं। लेकिन ध्यान दें, अगर क्रैक करते समय पेन या फिर स्वेलिंग हो जाती है तो ये अर्थराइटिस या फिर किसी और इंजरी का सिग्नल हो सकता है। ऐसी सिचुएशन में डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। सो नेक्स्ट टाइम जब आपसे कोई बोले कि जॉइंट क्रैक करने से अर्थराइटिस हो जाएगा तो कॉन्फिडेंटली बोलो कि ये सिर्फ एक मिथ है।